start the meeting. My name is Anand Patwardhan. I'm a filmmaker. Mr. Suradkar is here, who is a former Director General of Police. Prakash Reddy from the Communist Party. Ratna Patak Shah, who is a film activist. And there are many others who will speak. So what I want to do is we'll just speak a little bit about why we are here, and then show you some clips. I made a film called Jai Bheem Comrade, and Kabir Kala Manch was a part of that film. Towards this, in the second half of the film, they are featured prominently. So I made some excerpts which involve Kabir Kala Manch, so that you will get an idea of who these people are. And then we'll carry on the discussion after that. So I'll just briefly tell you that Kabir Kala Manch was a group that came together in Pune. They're mainly Dalit young youth of Pune, and they came together after the Gujarat riots in around 2003. And they've started performing programs, anti-communal programs. They've done many kinds of, different kinds of programs. They've worked with Medha Patkar's Andolan, they've worked with Bhai Vaidya, and many Samajwadi programs, as well as with programs of the working class. And I came across them at Ramabai Colony in 2007, which was the 10th anniversary of the Ramabai firing. And they performed on stage, and after I saw them, then I was interested in learning more about them, so I interviewed them. So that those portions I'll show you. But the main purpose of this meeting is that for about a year now, Kabir Kala Manch has virtually disappeared. All of the youth have gone underground. One of them is in jail because they are branded by ATS as Naxalites, when in actuality they are militant Dalit youth who have been protesting things like Kerlanji, Ramabai firing, and all the atrocities that have happened in our country and which continue to happen every day. So it is our view that this democratic space for protest against the atrocities that happen in our country, if we don't give that space to the people, then we will be directly responsible for any further militant actions that people take, because you are making the democratic space disappear. And that is why we thought it was important to form a defense committee from civil society to protect this democratic space. So I'll call Mr. Suradkar to say something about it. Friends, many times innocent persons are implicated falsely in some cases, and then they have no way but to join some organization like Naxalite or something like that. I have worked in Nanded district and some areas where Naxalites were active to some extent. My experience is that most of the cases, the police action, which is not fair and impartial, leads people to join this such type of groups. Therefore, it's very necessary that police action is absolutely fair and impartial. To me, it appears that as far as the Kabir Kala Manch is concerned, the innocent boys are likely to be implicated in false cases, which may lead, and it happens many a times, when innocents are implicated falsely and they have to face this persecution, sometimes they commit suicide or join these groups. I had actually gone to Assam and other areas also. I have interacted with Bodo and others. And the youths can be easily won over. They want to come back, leave these activities. I think if we support these boys, who are obviously underground because of the fear and threat, if they are convinced that no injustice will be done to them, I think they will come back. And that is what we need today.
So we can bring back the youths who are mislead, and they have no way to come out. Friends, I will just say this, we need that there should be rule of law, nobody should be persecuted, and everybody should be able to fight for just cause. Thank you. Prakash, ready. सबसे पहले लेट मी कॉन्ग्रेचुलेट आनंद पटवर्धक फॉर प्रोड्यूसिंग दिस ब्यूटिफुल फिल्म. इज लेंथी बट अ वेरी हिस्टोरिक एंड अ ब्यूटिफुल फिल्म. वो जो फिल्म जब देखी तो बहुत यादें हमें आगे संभाजी भगत यहाँ बैठे. बहुत साल से जो लेफ्ट और अम्बेडकरिक जो आंदोलनें होती जा रही थी महाराष्ट्र में, उसके बारे में उन्होंने वो स्क्रीन पे आए हैं तो बहुत सारी यादें आती है. बहुत से आंदोलन से हम एसोसिएट थे. अंबेडकर नगर के फायरिंग के बारे में उसके बाद का जो एपिसोड है, इसके बाद बाद में जो घटना घटी है उसके बारे में उन्होंने ज़्यादा उसमें फिल्म में दिखाया है. मगर उसके पहले भी जिसका जिक्र आता है सुमित, वो दलित पैंथर का जो आंदोलन महाराष्ट्र में हुआ उसका भी जिक्र तो उसमें हुआ. तो मैं तो दलित पैंथर के आंदोलन में उसके शुरुआत से ही जुड़ा हुआ था. दलित पैंथर तो जब 1974 में फॉर्म हुई, हम ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन और ऑल इंडिया यूथ फेडरेशन में कार्यरत थे और उस दलित पैंथर के साथ बहुत सारे आंदोलन में हम शरीक थे. बाद में जो राइट हुई वर्ली में, वो राइट होने के बाद दलित पैंथर के जो कुछ लीडर थे वो हमारे घर में अंडरग्राउंड होके रह रहे थे. तो वो सब यादें आ गई. तो ये याद भी आई, यादें भी आती है कि अभी जिक्र किया जा रहा है कि आंदोलन में जो कार्यकर्ता होते हैं उनके ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाए जाते हैं, सैकड़ों केसेस लगाए जाते हैं. तो ये तो कबीर कलामंत के बारे में आज जो हो रहा है वो नई बात नहीं है. दलित पैंथर जब फॉर्मेशन हुआ तो उनके जो लीडरान थे, नामदेव डसाड़, राजा डाले, रवि पवार उम्र क्या से आज आने वाले है, तो उनके ऊपर भी यानी 50, 100, 150 ऐसे केसेस होते थे, उन भी केसेस लगाए जाते थे. तो ये सब जो चल रहा है, जो आंदोलन फूटता है उसको कुचलने के लिए सरकार जो केसेस लगाए जाते हैं उसमें जो कार्यकर्ता है वो हैरान हो जाता है, परेशान हो जाता है. अगर वो उनकी कन्विक्शन इतनी नहीं होती या समाज उसका अगर साथ में नहीं आता तो दब के जाता है और फिर एक जेल के बाद दूसरे जेल में उसको ट्रांसफ़र करना, यही उसकी उनकी पुलिस की भी मोडस ऑपरेटली होती है कि एक केस लगाओ, कोई राइट की केस लगाओ या कुछ प्रोवोकेशन स्पीच दिया ये केस लगाओ, और अगर वो छूट के बाहर आए तो इसके जेल के बाहर उसको पकड़ो, दूसरे केस में बंद करो. पूरे अभी तो जो जिनके ऊपर नक्सलाइट करके ब्लेम किया जा रहा है उनको कहाँ कहाँ घुमाया जा रहा है, महाराष्ट्र में, फिर आंध्र प्रदेश में लेके जाना, फिर और किधर छत्तीसगढ़ लेके जाना. ये जो है वो बंद होना चाहिए. ये छूटी केसेस है, हर एक एक्टिविस्ट इस फेस में गया है, जो भी एक्टिविस्ट काम करता है भले वो कम्युनिस्ट आंदोलन में हो या दलित आंदोलन में हो, ये फेस से वो गुजरा है. तो उसके लिए एक डिफेंस की ज़रूरत है. तो मैं वापस उनको ये देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि जो पैसा जो मिला क्योंकि इसके लिए पैसे की ज़रूरत होती है, लॉयर्स की ज़रूरत होती है, आंदोलन की ज़रूरत होती है, तो उन्होंने जो पैसा उनको ये दिया है. तो एक डिफेंस मजबूत कमेटी और माहौल करना करने की ज़रूरत है. क्योंकि इल्ज़ाम तो बहुत लगाए जा सकते हैं. अभी हम अगर स्लोगन देंगे कल ये बोल दलिता हल्ला बोल, घंटा लेके हल्ला बोल, तो हल्ला बोल यानी प्रॉपर्टी है ना, पकड़ के बंद किया जाता है तो हर एक्टिविस्ट को बंद किया जा सकता है. तो ये कला मंच है, उसमें गीत है, तो उसमें बोल होते हैं. अगर बोल का जो मतलब लेते हैं क्रांतिकारक चेतना है, उसके कुछ वायलेंस में उसकी परिणाम नहीं होता है, कुछ भी इल्ज़ाम लगाया जा सकता है. जैसे अभी स्मोकर है, उसके किस्से में आजकल स्मोकिंग कम हो जा रहा है, मगर लाइटर होता है या मैच बॉक्स होती है. तो आप यहाँ आए, अभी मंत्रालय के बाजू में किसी को दिखाई दिया, अगर पकड़ना ही है तो मंत्रालय जलाने के तैयारी में आप आए
आपके खिस्से में जलाने की जो साधन है वो पाए गए करके बंद किया जा सकता है, जो प्रोसीजर कोड है। तो इसी तरह से जो दमन हो रहा है, बहुत सालों से जो दमन हो रहा है, जो सरकार की जो नीति है जो आंदोलन को कुचल देने के लिए, उससे उसके खिलाफ आवाज़ देने के लिए जो भी कार्यकर्ता खड़ा हो जाता है, उसका तरीका कुछ भी हो, तरीके अलग अलग होते हैं, उस पर उसके ऊपर बहस हो सकती है, मगर उसको हैरान करना, केसेस लगाना, आंदोलन को कुचलना, ये सरकार की जो नीति है उस नीति के खिलाफ हम सबको एक होकर लड़ना चाहिए, और जो ऐसे एक्टिविस्ट है उनका समर्थन करना चाहिए, और कल्चरल फील्ड है उसमें जो एक्टिविस्ट है उनके बारे में ज़्यादा उनको कोशिश करना चाहिए, और डिफेंस के लिए खड़ा रहना चाहिए। तो ये इसके लिए मैं स्वागत करता हूँ, और जो फिल्म के बाद अगर कुछ डिबेट होंगे तो उसमें हम लोग शरीक हो जाएंगे, तो और एक बार और समर्थन करके, और ये जो कमेटी बनेगी उसमें हम लोग शरीक हो जाएंगे, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी उसमें शरीक हो जाएंगे, और हम नए कबीर कला मंच के जो लोग हैं उनके डिफेंस के लिए लड़ेंगे, इस आश्वासन लेके मैं अपना भाषण समाप्त करता हूँ। लाल सभा अब मैं रत्ना जी को बुलाता हूँ। उसके पहले मैं एक चीज़ भूल गया बताना, जो प्रकाश ने भी याद दिलाया कि मुझे जयभीम कॉम्रेड के लिए नेशनल अवार्ड मिला, राष्ट्रीय पुरस्कार मिला, और उसके बाद महाराष्ट्र सरकार ने उसमें 50,000 रुपये, 51,000 रुपये और बख्शीश में दिया, नेशनल अवार्ड मिलने के लिए, जीतने के लिए। तो ये पैसे मैंने सोचा कि उचित होगा कि महाराष्ट्र सरकार के पैसे हम कबीर कला मंच के डिफेंस में लगाएंगे, तो ये पैसे मैंने कबीर कला मंच के डिफेंस में ये पूरे पैसे अभी दिए हैं, और भी लगेंगे तो आप सबसे हम लेंगे, तो ये क्योंकि यहाँ से गाड़ी की शुरुआत होगी। मैं रत्ना पाठक शाह, शुरुआत जय भीम कॉम्रेड फिल्म देखने से ही होती है। उसमें शीतल का परफॉर्मेंस देखा, मैं खुद अभिनेत्री हूँ, अगर उस तरह से गा सकती तो मैं भी कुछ बन सकती, ऐसा मुझे ख्याल आया, और सचमुच उसकी जिंदगी में से जो उपजी उसकी कला है, और वो जिस तरह से अपना दर्द, अपने साथियों का दर्द हम तक पहुंचा सकती है। मैं जब शीतल की बात कर रही हूँ, सिर्फ शीतल की ही बात नहीं कर रही, कबीर कला मंच के सारे लोगों की बात कर रही हूँ, क्योंकि साथ में मिलकर के वो लोग काम करते हैं, और जिस तरह का काम करते हैं उससे मेरे जैसे लोगों तक उनका दर्द पहुँच सकता है, और ये बहुत ज़रूरी है। हमारे देश में हम लोग अलग अलग हिंदुस्तानों में रहना शुरू कर दिया है, जहाँ एक दूसरे से कोई तालमेल ही नहीं। मेरे बचपन में तो ऐसा नहीं था, हर तरह के लोगों से मिलते थे, हर तरह की दुनिया के बारे में जानकारी रखते थे, और हर तरह के विरोध के बारे में भी जानने का अवसर मिलता था। That voice has become silent today. The voice that speaks up against the injustice that it sees in the world around. And it must not fall silent. In any civilized society, it cannot afford to fall silent. Not all of us are gifted in the way Kabir Kala Manch is. And I say gifted, though they live very difficult lives. Their art is born out of their own first-hand experience, and that has extraordinary validity in our society today, where everything is second-hand. और इसलिए खास करके इस तरह की आवाज़ों को कुचलने का सरकार को या किसी को भी कोई अधिकार नहीं है, और अगर कुछ ली जाती हैं इस तरह की आवाज़ें तो उनके साथ और उनको कुचलने वालों के विरोध में खड़ा होना हर एक नागरिक का फर्ज बनता है। इसीलिए मैं यहाँ आज हूँ, और जिस तरह से मदद कर सकती हूँ इस कबीर कला मंच डिफेंस कमेटी में, तो ज़रूर करूँगी, ये मुझे अपना हक भी लगता है और अपना फर्ज भी। नमस्कार।